जिन्होंने भी बनभूलपुरा में जो हमारे सरकारी संपत्ति का नुकसान किया है, निजी संपत्ति का नुकसान किया है, उन दंगाइयों से, उन अराजक तत्वों से उसकी एक एक पाई वसूली जाएगी। सीएम पुष्कर सिंह धामी का ये ऐलान साफ बता रहा है कि देवभूमि उत्तराखंड को हिंसा की आग में झोंकने वाले गुनहगारों की अब खैर नहीं। जिन दंगाइयों ने हल्द्वानी के बनभूलपुरा में हिंसा का तांडव मचाया, उनको किसी भी हाल में बख्शा नहीं जाएगा, चाहे वो कोई भी हो, कितना भी रसूखदार हो। हिंसा में शामिल होने वाला कानूनी एक्शन से नहीं बच पाएगा।